आप क्या बना रहे हो अपने किचन सेट में? अरे वाह, अरे वाह, आपका किचन सेट तो बहुत अच्छा है। इतने सारे वेजिटेबल्स हैं। वाह, आमलेट, पिज्जा। कुकर में क्या चढ़ा है यहाँ पे? कुकर है, छोटा सा कुकर है। अरे वाह, आपका तो मुझे सेट बहुत प्यारा लगा। और ये क्या यहाँ पे? ये छोटा सा किचन, ये भी किचन है ना छोटा सा? अरे वाह, अरे वाह, ये तो बहुत प्यारा है। यहाँ पे दोस्तों खाना बनता है। और ये देखो यहाँ पे टैब लगा हुआ है, हैंड वॉश रखा है, यहाँ पे वेजिटेबल धुल देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें पता है हम बनाते हैं, इसमें आमलेट बनाएंगे आज। टिया, इसमें आमलेट रख के बना के दिखाना जरा। वेरी गुड। और ये बेबी यहाँ पे बैठा है। अरे आपको तो फ्रिज भी बहुत प्यारा है। ये फ्रिज में तो बहुत कुछ है, जूस है, मिल्क है। और यहाँ पे क्या रखा फ्रिज में? चलो देखते हैं, देखते हैं। ओ, इसमें वेजिटेबल्स रखा है। वाह, वेरी नाइस। अरे वाह, जग भी है। वेरी गुड।